शाम ढलते ही घेर लेती है शैतानी आत्माएं। कभी ये इंसान बहुत खूबसूरत हुआ करता था, लेकिन आज इस शैतानी रूहों ने अपने कब्जे में ले लिया है। यह आत्मा इतनी खतरनाक और दुष्ट है कि दिन ढलते ही जो भी व्यक्ति अपनी मौजूदगी का एहसास करवाता है, उसे वह अपना शिकार बना लेती है। बहुत से लोग जिन्हें आत्माओं, परलौकिक शक्तियों और शैतानी ताकतों जैसी किसी भी चीज़ पर विश्वास नहीं होता और ऐसी बातों को मनगढ़ंत मानकर झुठला देते हैं। लेकिन यह भी सच है कि किसी के झुठलाने से या टाल देने से सच नहीं बदलता। भोपाल के शिवपुरी में स्थित 2100 साल पुराना किला एक ज़माने में बेहद खुशनुमा हुआ करता था, लेकिन अब रात तो क्या दिन में कोई आने का साहस नहीं करता। लोगों का कहना है कि रात के समय घुंघरुओं की आवाज़ें आती है जो दूर दूर तक लोगों को सुनाई देती है। स्थानीय लोगों का कहना है कि दिन ढलते ही यहाँ महफिल जमती है जिसमें प्रेत आत्माएं शामिल होती है, और जिन जिन लोगों ने उस महफिल को देखा है उनकी तुरंत ही मौत हो गई है। भोपाल के शिवपुरी में एक छोटा सा कस्बा है पोहरी। यहाँ पर एक किला स्थित है। इस स्थान के बारे में कोई नहीं जानता, लेकिन जब से मीडिया में यहाँ होने वाली कई घटनाओं के प्रचारित किया गया है, तभी से लोगों को यह समझ आने लगा कि यहाँ कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर है। वे लोग जो भूत प्रेत और आत्माओं के होने की जैसी बातों पर यकीन नहीं करते, अब तो वो भी इस किले को श्रापित समझने लगे हैं। इस स्थान की अपनी तो कोई पहचान नहीं है, लेकिन जब से इस किले के भूताव होने की बात सामने आई है, तब से लोग पोहरी को पहचानने लगे हैं। पहले इस किले में दिन में स्कूल भी चला करता था, लेकिन जब से बच्चों ने वहाँ कुछ अजीबोगरीब हरकतें महसूस की, तो वहाँ पर उस स्कूल को भी बंद होना पड़ा। ये किला वीर खंडेराव का है और लोगों का कहना है कि यहाँ जो महफिल जमती है वह वीर खंडेराव की सभा है। वहीं रात के समय अपने नर्तकियों के साथ महफिल जमाते हैं और रात को आत्माएं किले को अपने कब्जे में ले लेती है। और घनी झाड़ियों के बीच घिरे इस जंगल में अगर गलती से भी कोई रात के समय रुक गया तो उसका बचना या उसके साथ कुछ भी हो सकता है। स्थानीय लोगों को तो यह भी कहना है कि 2100 वर्ष पुराने इस किले में वीर खंडेराव का डेरा था, लेकिन उनकी मृत्यु के बाद यहाँ कोई परिवार कभी टिक नहीं पाया। एक परिवार ने यहाँ रहने का साहस किया तो पहले ही दिन घर की महिलाएं अजीबोगरीब हरकतें करने लगी। उन्हें तंत्र विद्या की मदद से ठीक करवाया गया। कुछ लोग तो यह भी कहते हैं कि इस किले में के भीतर खजाना छिपा है जिसकी रक्षा यहाँ भटकने वाली आत्माएं करती है, लेकिन सच क्या है इसका पता लगाने की किसी की हिम्मत नहीं है। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।